हेलो गाइस, तो इस ब्लॉग की स्टार्टिंग हो गई है शाम 7 बजे 7-8 बजे से। तो अभी हम जोड़ने लगे हैं गाड़ी। तो ये पड़ा देखो गाड़ी का सामान सारा। तो ये वाली गाड़ी जोड़ने लगे हैं, आगे से नहीं जोड़ेंगे पीछे से जोड़ते हैं। चलो आपको दिखाते हैं साथ साथ में। मैंने कहा था कि वीडियो आएगी तो आ गई। राधे राधे सभी को। तो कैसे हो? होपफुली आप अच्छे होंगे सभी। तो दिखाते हैं आपको गाड़ी कैसे तैयार होती है, आपसे दिखाते हैं। मैंने कहा चलो वीडियो डाल ही देता हूँ, मैंने कहा था इनको डालेंगे तो डालेंगे। लगेगा काम स्टार्ट। तो देखो चक्के चक्के खलारा पाए उड़े रहे हैं अंदर। तो जोड़ेंगे इसकी बाइक, निखिल भाई की। निखिल की है कोहे दी कोरी बाइक होनी लोहे दी। चिकन तो इसके बैरिंग टूटे हुए तो वो डालेंगे अब कल बैरिंग। अभी तो फिलहाल हम जोड़ेंगे ये चीज़ें। तो भाई स्पेस का चेक करो। एडा पे का सब है सीधा रखना फोन, इन्ना रख फोन। ला हाँ इन्ना बढ़िया। ला। तो भाई इस कैमरामैन को थोड़ा सा ऐसे ही है हमारा, अच्छा बंदा वैसे। आइया ਉਹ ਕਰ ਉਹ ਲਿਆ ਤੂੰ ਪੇਸਕਸ ਲਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਨੇ ਡੱਬੇ ਛੋਟਾ ਪੇਸਕਸ ਲਿਆ। उठना पड़ता भैया, जब काम करना होता सब कुछ करना पड़ता है, उठना भी पड़ता है। ए मेरा ऊपर इधर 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 आज खोल। आहो तो भाई हम इधर कर रहे हैं काम। आहो तो अभी दिखाता रहेगा ये, साथ साथ में वीडियो भी बनाते रहेंगे, ठीक है नहीं? तो मेरे वाली शक्ल है अंदर ला तेरी ला तो गाइस कैमरे धूड़ा कैमरा धुंद पे के कैमरे धुंद पे साफ कर लेना, साफ कर ला। उंगल मारी, ओ मारी है, कपड़ा मारी है, हाँ और ये सही और तो खराब कर देना ना। साफ कि दस आ गए ती अम्मी के दस आना पक्का। ये देखने लगा ना कैमरा अम्मी के दस। तो भाई सब हम प्लेट ये भी दसनी नहीं जड़ी है वो ही है। तो भाई ये कर रहे हैं हम काम। तो भाई मेरे लग गए अंगूठे को, थोड़ी मारी, थोड़ी की सट बजी तो अंगूठा हाथ तेरा फ्रैक्चर हो गया। और मुन्ना ऐसे ही कहता हाथ फ्रैक्चर हो गया। बहुत अच्छा बंदा है। बैरिंग तो बैरिंग के बाद हमने प्लेट होता है। तो प्लेट वगैरह साफ करेंगे। अमन भाई भी आएगा, अमन भाई से बिल वगैरह बनवाना। निखिल भाई के पैसे खर्चे हैं, पैसे तो लेने हैं निखिल भाई से, क्यों नहीं लेने हैं पैसे? काम काज में कोई भाई नहीं। इसको तीसरा आगे बराबर। मज़ा आ रहा है काम करने का आज थोड़ा थोड़ा, लेकिन यार हाथ में ना दर्द बहुत है। तो हाथ में इतनी ज़्यादा दर्द है ना, क्या नहीं सकता हूँ। फिर भी चल यार, निखिल भाई कह रहा दे दे भरावा भाई के चलाने को। तो भाई इस निखिल भाई को तो दूंगा नहीं, अब मैं तैयार दूर करके देखूंगा अगर कोई गाँव होकर लेने वाला बताना, देखिए।
ਮੇਰੀ ਤੂੰ ਕੁੱਤ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਕਿਹੜੀ ਗੁੱਲੀ? ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਤੂੰ ਸੱਟ ਮਾਰਨੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਇਹ ਗੁੱਲੀ ਇੱਥੇ ਦੇਣਾ ਯਾਰ, ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਰੱਖ ਦੇ। इस पूरी तरह करने के तो वैसे निक्की भाई की बाइक हो रही है यार। तो जब तक निक्की भाई की बाइक तैयार होती है, अगर किसी ने बाइक वगैरह तैयार वगैरह करानी होगी तो आ जाना यहाँ पे, करवा सकते हैं यहाँ पे आके। हर्ष भाई से बाइक तैयार करवाओ, डिस्काउंट भी मिलेगा, टेंशन नहीं लो। तेरी बेबे ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੋਏਗੀ। ਗੁੱਲੀ ਲੱਗੀ ਤੇ ਗਈ, ਹੁਣ ਕਿਹੜੀ ਗੁੱਲੀ ਲਾਣੀ ਹੈ? जैसे तो हो गई फिट, तो भाई जब हम खोलने लगे हैं चला इसका पिछला वाला। ਥੋੜੀ ਜਾਣਾ चक्का कराए फिट ते अगे सानू चाहिए थोड़ी जी स्पोर्ट। ਮੈਂ ਫੰਡਾ ਤੂੰ ਅੱਗੂ कोई नहीं ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਕੈਮਰਾ ਇੱਧਰ ਰੱਖਣਾ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਫੜ ਲੈਣਾ। चल फड़ ला। ਚੱਲ ਚੱਲ और तो अमन भाई भी आ गया गाइस। अमन भाई पकड़ेगा फोन, अमन भाई बोल जाएगा कि नहीं। ये अमन जी फोन पे नहीं पढ़ना, पर एक मिनट पढ़ना। हां देख उसी जा तो जाए, देख कितना पढ़े रोना फोन। ये नहीं पड़ेगा, तू तो बैठी है ना, तू बोलेगा मैं क्वेश्चन में, तू अगो जवाब ना कुछ दे। चेक कीजिए, चेक करो। अब ये फुल तैयार होगी। फर्स्ट भाई कितने दिन लग जाएंगे इसको? आज जुड़नी है अभी, बाकी कल सामान ही नहीं आएगा। अगला सामान ही नहीं आया। अच्छा, अभी पीछे वाला जुड़ेगा ना सारा? अभी पीछे वाला जुड़ेगा ना सारा? मेरे पीछे ओए हाँ मैं कैमरा से भी पड़ता है। फड़ना चाहिए देखा भाई, वो थल्ले दिखा था करिए। ध्यान नहीं रहा मेरा उधर, मैं चक्का दिखा। चक्का दिख रहा नहीं है, इसकी फिटिंग चेक कर रहा हूँ, फिटिंग चेक कर रहा हूँ यार। ये कितना खराब है वो खवाड़ा ना। दूजी जड़ेल डूंगरा गली दसा जुबान केसरी। गाइस मेहनती बंदे इधर हैं, आ गया बाहर। इसी गाड़ी बनाना से केटीएम केटीएम ना ना हाँ बुझा नहीं बनाई सर। ये नाटक ओके यार, कलाकारी तो है नहीं।
खुले आया क्यों यार बोले किले आया 23 साल ही है यार नहीं कम पर किले आया 8 अच्छा मेरा 23 साल वाह वाटा बंदा दसना ना वाटा पर्सनैलिटी ਇੱਥੇ ਵੀ ਰਸਣਾ ਇਹ ਚ ਕੀ ਅੰਬ ਲੱਗੇ ਹੈਗੇ एक बारी और ਹਾਂ मुझे भी सुनो ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਬੈਠੇ तो गाइस विशाल जी जा रहे हैं ये क्या ਇੰਨਾ ਸੁਣਨਾ ਆਇਆ ਸੀ ਫੋਨ ਕਰਨੇ ਦਾ ਇੱਥੇ 100 ਰੁਪਏ ਮੰਗਦੇ ਆ ਨਾ ਆ ਫੋਨ में ਤਾਂ ਫੜਨਾ मैं जल्दी में बड़े ने काम ना करके बड़े ने फोन करना मेरा स्टैंड है मेरा हाँ फिर मेरे प्यारे का सो जे भी पता सी मैं आता फ्री फड़ना फिर इन्ना ना बाजा मारा है घर वाले बंदा एक बैठे आ गए तो गाइस इधर मैं म्यूट कर दूंगा ये गलत हो जाता है किसी ने क्यों बुराई करनी है आया तो सुन ठीक है भाई अब पता तो चल रहा है ना कि भाई हाँ मैंने पता चला ना कि भाई पैसे वगैरह काम कोई भी करते तो गाइस तो अभी हम कर रहे हैं पुराने के लिए फोटो ऐसे गरम फिट करना है अभी गाइस इधर से तो हो गया अब उधर से कर रहे हैं हर्ष भाई तो गाइस हर्ष भाई जब लगा लेते हैं जोड़ लेते हैं फिर मिलते हैं आपको जोड़ लिया गया है हर्ष भाई ने जोड़ दिया मरकाट फुटरेस डालने लगे हैं नवी बना के देंगे फ्रेश तो भाई इसके 2-3 पार्ट तो आएंगे ही आएंगे 2 दिन के आने वाले एक या दो तो आएंगे ही आएंगे 2 से 3 कैमरा मैन से पूछो ना आप मेरे से मैं काम सेट लगा तेरे कहने कैमरा मैन बन लगा बढ़िया और ख्याल मेरा गाइस तो मेरे ना जल्दी जल्दी फॉलोअर बता दो तो अमन भाई फिर हम अपने पास ही रखेंगे अमन भाई को अपने पास रखूँगा अमन भाई कह रहा है मेरे को भी काम सिखा दो तो गाइस कुछ ना कुछ तो तब तक करना ही है निक्के होंदे मजा आंदा सी पुरजे खोलन दा जेह्ड़ी गड्डियां नहीं आंदियां निक्की निक्कियां लग्गियां छुरी कन्नै नट खोलन ओह्दे तो गाइस हम बड़े होके भी यही खोलेंगे नट्टी खोलेंगे अब मगर ना अपनी मनपसंद का करना नहीं खोले तो गाइस ये सब तो जोड़ दिया मन्नत ग्राउंड करना तो बाकी व्लॉग नेक्स्ट व्लॉग में डालेंगे ये 1 पार्ट आएगा ये भी शायद कब आएगा पता नहीं है आएंगे जल्दी आएंगे आपके पास लेके
इसका सामान ही नहीं है बाकी यार, सामान हो तो मैं जोड़ ही दूँ। अभी आगे का सामान भी नहीं आया हुआ है, तो अभी पीछे का ही है। तो आगे गाड़ी है, पत्ती लगा देते हैं तब तक। तो अभी ये कर दिए वापस पहले करेंगे जो फिट करना है, ये दो वो भी कल ही होगी फिट। तो भी आती है आगे ये खाली लगा देंगे ना, तो फिटिंग कर देंगे बस। गाइस जब तक हर चीज़ फिट करते हैं तब तक के लिए ब्रेक लेते हैं हम थोड़ी सी, फिर मिलते हैं आपको। तो गाइस गाड़ी तैयार हो गई है, चेक कीजिए। सुबह ने सुनाया ही नहीं, मैं पिछला लाना दे एक अभी इसमें थोड़ा सा और काम होगा जो बाकी है। अभी वायरिंग शायरिंग जुड़ रही है। What a look! थोड़ी देर थोड़ा ये देखिए अपनी महान हस्ती। मेहनती बड़ी करता वाकई यार, मेहनती है, तो बड़ा मेहनती है। वाह आज से रेड़ा लग गया मुझे। इधर भी करो कैमरा मेरे वाले ले जाएंगे। हाँ गई है असा दिखी नहीं है इन्ना कुड़िया दिया नहीं। गया किधर हैं? गया किधर? चेक कर ला भरा, गेरा नहीं गेरा। हाँ? खोला भरा, करगा चेक, के करगा चेक, गया नहीं गया। के? तू आपू आखा गया। मैं गया आखे भरावा, तू अगे तेरी सोच है, मैं तू केड़ी सोच नहीं चलेगा। देखिए गल पलटी है नहीं हुण। HDFC बैंक स्नैपचैट स्ट्रीक अब मैं नहीं स्नैपचैट लेना, मैं मां से भूख अनइंस्टॉल करना क्यों रखा हुआ तुमने भाई। अभिषेक सेंड योर स्नैप। एक हो रहा है काय केड़ा मिस्त्री डोमिनोज है, डोमिनोज मिस्त्री डोमिनोज। केड़ा मिस्त्री लगे दा जय जय फेरी री बारी तू यार होने दो ਉਹਦੇ पे गल पाना फिर करेंगे। गाइस चेक करो एक बार गाड़ी कैसी लगी मेरी। तो तैयार की हुई है हर्ष ने मेरे बुलेट क्यों गाइस गड्डी है। गाइस ये बुलेट है 100 वाली कैंट वाला। 180 नंबर की है। तो भाई चेक करो ये हर्ष ने काम किया वो सारा। और ये आप देख ही रहे हो शैतान फिल्म का विलन। और ये हमारे और ये हमारे छोटे से भाई, ये हमारे छोटे से भाई। हेलो हेलो गाइस, नमस्ते। नमस्ते गाइस। फिर देखते